दोस्तों नमस्कार। कार्यक्रम का नाम आपकी आवाज़ आपके द्वार में आप समूह का स्वागत है। आज एक खास मेहमान हमारे बीच मौजूद हैं और उनके साथ चर्चा भी करेंगे राजीव गर्ग साहब। तो लीजिए, आज ये अपनी नई समस्याएं बताएंगे और समस्याओं का समाधान भी बताएंगे। तो लीजिए, सबसे पहले स्वागत करते हैं हम नए मेहमान का और राजीव जी आपका भी। तो लीजिए, आप लोगों की बातचीत को हम सुनें। नमस्कार मित्रों, आपकी आवाज़ आपके द्वार कार्यक्रम में आप सबों का पुनः स्वागत है। आज हमारे बीच मौजूद है हमारे साथ गौरव मिश्रा जी, जो हमारे साथ हमारी समस्याओं पर विशेष चर्चा करेंगे। आखिर भागलपुर की मौलिक समस्या क्या है। चलिए आज हमें गौरव मिश्रा जी से मिलते हैं हम लोग और जानते हैं आज भागलपुर की समस्या क्या है और उनका क्या समाधान हो सकता है। वेलकम गौरव मिश्रा जी, नमस्कार में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग किस विषय पर चर्चा करने के लिए यहाँ मौजूद हुए हैं? भागलपुर की सड़क बहुत जरूरी है। सड़क भागलपुर की सड़क। तो सड़क से आपको क्या समस्या है, मौलिक समस्या क्या है सड़क? भागलपुर की सड़क को नहीं, वो गड्ढा कहा जाए। भागलपुर की गड्ढे पे लोग चल रहे हैं, गड्ढे पे चल के लोग बच्चे से बड़े हो गए हैं, लेकिन सड़क नहीं। और फाइलों में जो है स्मार्ट सिटी हो गया है, फाइलों में स्मार्ट सिटी हो गया है। नेता आते हैं बोलते हैं ये स्मार्ट सिटी सड़क है, लेकिन सड़क पे ना कचरा है, ना गिट्टी है, ना कुछ है, मतलब क्वालिटी है ही नहीं। ठेकेदार आया, रोड बनाया और वो फिर 10 दिन में टूट जाता है, वो गड्ढा हो जाता है। कहीं भी हमारे 20 घंटा घर चौक पे भी वो रुकावट लगा हुआ है, कहीं ऊपर है, कहीं खाई है। तो आपके हिसाब से भागलपुर की जो सड़क की समस्या है उसका दोषी कौन है? दोषी हमारे भागलपुर के यहाँ के जो जनता तो नहीं, नेता हैं हमारे यहाँ भागलपुर के नेता हैं, IAS अधिकारी हैं, जो यहाँ के जो काम जो ठेकेदार को देते हैं। दोषी तो सबसे बड़ा यहाँ के ठेकेदार है। ठेकेदार को होना चाहिए कि हम सही गुणवत्ता के साथ काम कराएं, सही गुणवत्ता के साथ जांच कराएं, ताकि जांच हो जाए, लेयर बाय लेयर रोड का काम हो तो सही काम हो। लेकिन लेयर बाय लेयर काम होता नहीं है। यहाँ जैसे मन तैसे काम होके बस हो गया, उसमें इंजीनियर आए, वो चेक कर दिए, हो गया, उनका बिल बन गया, बिल लेके अपना ठेकेदार गायब। मतलब आपके हिसाब से मौलिक समस्या हमारे भागलपुर की सड़कें जो हैं उसमें सुधार होना चाहिए? बिल्कुल, बहुत सुधार होना, बहुत जरूरी है सुधार होना। स्मार्ट सिटी भागलपुर का विकास हो सकता है। हाँ, लगता है कि ये रोड नहीं है तो नाला बह रहा है, कहीं नाला है ही नहीं, रोड के बगल में नाला होना चाहिए। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ फिलहाल हमारे भागलपुर में बड़े बड़े नालों का काम चल रहा है। बड़े वो अमृत योजना से चल रहा है। बड़े नाला, वो गंगा के पास जितने सटा हुआ योजना है वो सब चल रहा है। कोई भागलपुर शहर 20 शहर के अंदर में रोड नहीं, नाला नहीं बनाया जा रहा है, वो अमृत योजना का नाला बन रहा है। जैसे गंगा किनारे कोई नाला है, उसको वहाँ पे गंगा पे गिराया जा रहा है, उसको कह रहे हैं अब हम लोग अमृत योजना। ये नहीं कि हमारे भागलपुर का रोड को तोड़ के नाला बनाया जा रहा है या ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। वो वही है, वही नाला है, वही रोड है। रोड के अंदर गड्ढा है, ना गाड़ी ढंग से जाता है, ना साइकिल जा पाती है ढंग से। तो इसका सुधार कैसे किया जाए सरकार द्वारा? किस तरह से रोड की हमारी जो समस्या है उसका सुधार किया जा सकता है? इसका सुधार एक ही सबसे पहले यही जरूरी है कि कोई भी काम करने से पहले सही इंजीनियर को सही चेक करना चाहिए, सही गुणवत्तापूर्ण ठेकेदार को काम करना चाहिए, मटेरियल ढंग से देना चाहिए, जो कि चेक नहीं होता। ये विभागीय कार्रवाई होनी चाहिए। विभाग में 12 बजे लेट नहीं, 3 बजे भेंट नहीं। विभाग का ये स्थिति है इंजीनियर लोगों का। विभाग में ना गुणवत्ता सही से होता है, ना सीमेंट डाला जाता है, ना कुछ है। जैसे मन तैसे रोड डाल दिया, वो गड्ढा हो गया। और रोड कहीं ऐसा स्थिति है कि रोड पे ही घर है। कहीं भागलपुर में ये स्थिति है कि रोड पे ही घर है। हमारे भोलानाथपुर में सालों भर भोलानाथ पुल के नीचे पानी जमा रहता है, लेकिन भोलानाथ पुल के बगल में देखिएगा घर है, वो 2-3 घर है, वो रोड पे ही घर बना लिया, रेलवे का घर बना लिया। उस करना है आपको। तो हम लोग ये जाने कि भागलपुर की समस्या ये है कि भोलानाथ पुल हो या सड़क हो, कहीं से भी आने वाले आम जनता को डेली परेशानी हो रही है। आज हमें गौरव मिश्रा जी से जानने को मिला कि भागलपुर की जो मौलिक समस्या है सड़क, भागलपुर का विकास तभी हो सकता है जब यहाँ की सड़कें ठीक हो, यहाँ के नाले ठीक हो। इसी प्रकार हम लोग हर रोज एक नई समस्या के साथ आप लोगों के साथ मिलते रहेंगे। आपकी आवाज़ आपके द्वार कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। आप भी अपनी मौलिक समस्या लेकर हमारे पास आएँ और आज हम गौरव जी का बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं। धन्यवाद गौरव जी। नमस्कार।